हेलो एवरीवन एंड बैक अगेन विद अ न्यू वीडियो। सो फ्रेंड्स, आज जो मेरा वीडियो का टॉपिक है वो है मेरी जो फिशेज है वो कंटिन्यूअसली सरफेस के टॉप में आके पानी पी रही है। ऐसा क्यों कर रही है या फिर ऐसा करने का वजह क्या है? ये एक बहुत ही कॉमन सा प्रॉब्लम है जो हम लोग के वजह से ही फिशेज को ऐसा बिहेव करना पड़ता है। और ये जो प्रॉब्लम है ये कोई बहुत ही बड़ा प्रॉब्लम नहीं है, ये एक छोटा सा प्रॉब्लम है जिसको हम लोग बहुत ही इजिली अपने टैंक में सही कर सकते हैं। बट आज का वीडियो स्टार्ट करने से पहले प्लीज अगर आप मेरे चैनल पर न्यू है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। उसके साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल को ऑन रखिएगा जिससे कि आपको मेरा आने वाला हर वीडियोस का अपडेट मिलता रहे। तो चलिए अब आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, नॉर्मली जो सरफेस के टॉप में आके फिशेस ब्रीथ करती है या फिर हम लोग जो बोलते हैं वो पानी कंटिन्यूअसली पी रही है, ऐसा फिशेस इसलिए करती है अगर आपके पानी में ऑक्सीजन का लेवल जो है वो बहुत ज्यादा कम हो गया है। तो सबसे पहला रीजन ये हो सकता है, अगर आपके टैंक में ऑक्सीजन का लेवल बहुत ज्यादा कम है तो कंटिन्यूअसली आपकी जो फिशेज है वो सरफेस के टॉप में आके ब्रीदिंग करेंगे। और अगर ये आपके सिर्फ सिंगल एक फिश कर रही है, इसका मतलब ये है कि सिंगल फिश जो है वो आपकी बीमार है। लेकिन अगर आपकी सारी ही फिशेज ऐसा कर रही है तब हो सकता है आपके टैंक में ऑक्सीजन का जो लेवल है वो बहुत ज्यादा कम हो गया है। तो इस चीज को ओवरकम करने के लिए आप अपने टैंक में कोई भी एयर पंप वगैरह इंस्टॉल कीजिए और आप एयर पंप को 3-4 घंटे रन कीजिए। उसके साथ ही साथ अपने टैंक का कम से कम 50% पानी को चेंज कर दीजिए। 50% पानी पुराना निकाल दीजिए और उसकी जगह में 50% न्यू पानी ऐड कीजिए और उसके बाद अपने टैंक में एयर पंप को कंटिन्यूअसली रन कीजिए। तब आप देखिएगा 2 से 3 घंटे बाद में आपकी जो फिशेज है वो एकदम नॉर्मल हो गई। ये नॉर्मली गर्मी के टाइम पे होता है जब पानी का टेम्परेचर बहुत ज्यादा हाई हो जाता है। जितना ज्यादा पानी का टेम्परेचर हाई रहेगा उतना ही पानी में ऑक्सीजन का जो लेवल है वो घट जाएगा। इसलिए गर्मी के टाइम में आपको खास ध्यान रखना पड़ता है कि आपका पानी जो है वो बहुत ज्यादा गर्म ना हो। अगर पानी बहुत ज्यादा गर्म रहेगा तो उससे ऑब्वियस है ऑक्सीजन का लेवल घटेगा और ऐसे कंडीशन में आप एयर पंप वगैरह यूज कीजिए। अब बात करते हैं, कई बार ऐसा भी होता है सारी फिशेज नहीं सिर्फ एक सिंगल फिश जो है वो ऐसा बिहेव कर रही है और इस बिहेवियर को हम लोग गैस्पिंग बोलते हैं। अब ये जो फिश है ये ऐसा क्यों कर रही है? अगर आपकी कोई एक सिंगल फिश ऐसा कर रही है तो सबसे पहला जो काम है, आप उस फिश को अपने कम्युनिटी टैंक से अलग कर दीजिए और उसको आप अपने कोई भी हॉस्पिटल टैंक में डालिए। हॉस्पिटल टैंक मतलब कोई भी एक खाली टैंक जिसमें कोई भी फिशेज ना हो। ऐसा इसलिए हो सकता है आपकी जो भी फिश है उसको कोई भी इंटरनल पैरासाइट्स वगैरह हो गया है। इसलिए अगर आप उसको कम्युनिटी टैंक में रहने दीजिएगा तो हो सकता है वो सारी फिशेस को, आपका ये जो डिजीज है वो सारी फिशेस को स्प्रेड हो जाए। इसलिए बेस्ट होता है जो भी फिश बीमार है उस फिश को निकाल दीजिए। कई लोग ऐसा भी करते हैं, फिश आपकी एक ही बीमार है और आप सारी जितना भी मेडिसिन वगैरह है सारी उसी टैंक में डाल देते हैं। आपकी दूसरी कोई भी फिशेस बीमार नहीं है, सिर्फ एक ही फिशेस बीमार है। लेकिन तब भी हम लोग उस एक फिश को बचाने के लिए अपना कम्युनिटी टैंक में सारा मेडिसिन वगैरह, सॉल्ट्स वगैरह जो भी होता है वो सारे को हम लोग यूज करते हैं। ये एकदम ही गलत है। ये तो ऐसा बात हो गया अगर आप बीमार नहीं है और आपको दवा खिलाया जा रहा है, और ये जो है ये हम लोग अपने नॉर्मली फिशेस के साथ करते हैं। आपकी एक फिश जो बीमार है, बेस्ट वही है उस फिश को आप अलग कीजिए। उसके बाद उसका जो ट्रीटमेंट आप वो ट्रीटमेंट कीजिए। जो फिशेस हेल्दी है उसके साथ ये ट्रीटमेंट क्यों कर रहे हैं? तो आप जो भी फिश है उसको आप अलग कर दिए है तो उसका आप सबसे पहले पूप को एग्जामिन कीजिए। अगर आपको दिख रहा है उसका जो पूप है वो कम्प्लीटली व्हाइट कलर का है या फिर थ्रेडेड फॉर्म में है तो इसका मतलब ये है कि आपकी जो फिशेज है उसको बहुत गंदे तरीके से इंटरनल पैरासाइट्स अफेक्ट कर गया है। ये भी बहुत ही छोटा सा डिजीज है, ऐसा नहीं बहुत बड़ा डिजीज है। इसके लिए सबसे बेस्ट जो होता है वो आप फिश के फूड में एप्सम सॉल्ट मिला के थोड़ा बहुत फिशेस को दीजिए। इससे भी फिशेस को बहुत ज्यादा रिलीफ मिलेगा। और अगर आपको घरेलू नुस्खा चाहिए तो आप लहसुन को अच्छे से मैश कर, उससे जितना भी उसका जूस वगैरह वो निकल जाएगा। उसके बाद उस जूस को आप फूड के पैलेट्स में मिला के फिशेस को फीड कीजिए। थोड़ा थोड़ा छोटा छोटा आप लहसुन वगैरह भी दे सकते हैं। वो सारा लहसुन को भी फिशेस खाएगा, थोड़ा थोड़ा खाएगा फिर मुंह से बाहर निकाल देगा। हम लोग को बस इतना ही चाहिए। फिशेस थोड़ा सा ही उसको ले लेगा, उसका जूस जो वो अंदर चला जाएगा। इससे ही इंटरनल पैरासाइट्स को किल करने में या फिर पेट के बाहर निकालने में बहुत ज्यादा हेल्प मिलेगा। ये एक बहुत ही इफेक्टिव तरीका है। आप लहसुन से भी ये चीज कर सकते हैं। लहसुन भी बहुत अच्छा वर्क करता है। लहसुन के साथ आपको कम से कम 2 या 3 बार आपको फीड करना होगा। उससे ही आपको जो फिशेज है कम्प्लीटली क्योर हो जाएंगी। और यहाँ पर आपको ये चीज ध्यान रखना है, आप जब भी एप्सम सॉल्ट या फिर आप लहसुन वगैरह अपने फिशेस को दे रहे हैं तो ये आपको मैक्सिमम खाली पेट में ही देना है। ये ट्रीटमेंट करने से पहले आपको कम से कम अपने फिशेस को 24 आवर्स तक कुछ भी नहीं देना है, जिससे कि फिशेस का जो स्टमक है वो कम्प्लीटली खाली हो जाए। उसके बाद आपको ये एप्सम सॉल्ट या फिर आप लहसुन वगैरह जो भी दे रहे हैं
ये सारा के अपने फिशेस को फीड में देना है, जिससे कि फिशेस का जो स्टमक वगैरह है, इंटेस्टाइन वगैरह है, सारा कुछ एकदम कंप्लीटली क्लियर हो जाए। और यहाँ पर एक और चीज ध्यान रखना है, ये जब भी आप ऐसा ट्रीटमेंट अपने फिशेस के साथ कर रहे हैं तो उस टाइम पे ओवर फीड नहीं देना, बहुत ज्यादा पेलेट्स वगैरह नहीं देना, आपको थोड़ा बहुत ही देना। ये एक मेडिसिन है। अगर आपको लग रहा है आपकी जो फिशेज है वो अब नॉर्मल हो गई है तो थोड़ा थोड़ा करके पेलेट्स वगैरह देना स्टार्ट कर सकते हैं। उसके साथ ही साथ आप पानी का कंडीशन वगैरह भी चेक कीजिए कि पानी आपका जो है वो बहुत ज्यादा हार्ड है या फिर बहुत ज्यादा सॉफ्ट है। अगर पानी बहुत ज्यादा हार्ड रहता है तब भी फिशेस को बहुत ज्यादा प्रॉब्लम्स आता है। और पानी का पीएच वगैरह भी चेक कीजिए, पीएच बहुत ज्यादा हाई या फिर बहुत ज्यादा लो भी नहीं होना चाहिए। ये सारा होने से भी फिशेस कुछ सिम्टम्स दिखाता है कि वो बीमार है, फिशेस बहुत ज्यादा इनएक्टिव हो जाता है। हम लोग बहुत ही इजीली अगर हम लोग हाथ डाल के चेक करेंगे, फिशेस स्विम नहीं कर रही है, वो हाथ से इजिली पकड़ा जा रही है, इसका मतलब ये है फिशेस जो आपकी बहुत ज्यादा बीमार है और आपको अब एक्शन लेना होगा जल्द से जल्द उसका ट्रीटमेंट के लिए। और अगर इस ट्रीटमेंट के टाइम के लिए अगर आप देर कर देंगे तो फिशेस जो है वो सर्वाइव ज्यादा दिन नहीं कर पाएंगे। इसलिए बेस्ट होता है अगर आपको लग रहा है मेरी ये जो फिश है ये कुछ अब नॉर्मल बिहेव कर रही है, ये इतना लेजी तो नहीं थी, ये आज ही मैं देख रहा हूँ कि वो बहुत ज्यादा लेजी बिहेव कर रही है, तो उसी टाइम पे सबसे बेस्ट होता है सबसे स्टार्टिंग पे ही उसका ट्रीटमेंट करना स्टार्ट कर दीजिए। उसके साथ ही साथ आप जो भी फिश को अपना हॉस्पिटल टैंक में रखे हैं उस टैंक में थोड़ा बहुत रॉक सॉल्ट वगैरह भी ऐड कर दीजिए। रॉक सॉल्ट भी एक एंटीबायोटिक की तरह फिशेस के लिए वर्क करता है और ये भी बहुत ही ज्यादा बेनिफिशियल होता है फिशेस के लिए। ये इंटरनल पैरासाइट्स या फिर बॉडी में भी अगर व्हाइट स्पॉट वगैरह कुछ भी ईचेस वगैरह अगर हो जाता है तो जो रॉक सॉल्ट होता है वो फिशेस के लिए बहुत ज्यादा बेनिफिशियल होता है। और यहाँ पर मैं आप लोगों को फिर से बता देता हूँ, मैं यहाँ पर रॉक सॉल्ट के बारे में बात कर रहा हूँ, टेबल सॉल्ट के बारे में नहीं, या फिर जो भी हम लोग सॉल्ट खाते हैं उस सॉल्ट के बारे में मैं बात नहीं कर रहा हूँ। रॉक सॉल्ट एक ऐसा सॉल्ट होता है जिसमें आयोडीन ना के बराबर होता है। फिशेस को अगर आप खाने वाला नमक देंगे तो इससे ऑब्वियस है फिशेस बहुत जल्दी मर जाएंगे। फिशेस को आयोडीन एकदम भी पसंद नहीं, इसलिए ट्रीटमेंट के लिए आपको रॉक सॉल्ट का यूज करना है। सो फ्रेंड्स, होप करता हूँ मैंने सारा इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को कवर कर लिया है। अगर मैं कुछ भी इंपॉर्टेंट पॉइंट को मिस कर दिया हूं तो आप लोग मुझे कमेंट कर सकते हैं। ये सारा जो कमेंट्स है ये न्यू हॉबिस्ट को बहुत ज्यादा हेल्प करेगा। सो थैंक यू एवरीवन फॉर वॉचिंग दिस वीडियो और अब हम लोग मिलेंगे मेरे न्यू वीडियो और एक न्यू कंटेंट के साथ।